जब ये कंप्रेसर नहीं चलता ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9 बार ब्लिंक करेंगे तो कंप्रेसर नहीं चालू होता। देख सकते हैं कंप्रेसर अभी चालू नहीं हो रहा। दोबारा से गिनती कर लेना 1 2 3 4 5 6 7 8 9 बार ब्लिंक करेगी तो कंप्रेसर नहीं चालू होगा।